ये ब्लूटूथ स्पीकर है, देख सकते हैं इसमें चार्जिंग प्रॉब्लम है। ये देख सकते हैं ये चार्जिंग टूट चुका है, ठीक है। तो इसको हम नया लगाते हैं, देखते हैं। सबसे पहले इसको ओपन करना होगा। तो ओपन किस तरह से होगा आप देख सकते हैं, यहाँ से ये निकालना होगा, देख सकते हैं ये निकल चुका है। और यहाँ से निकालने के बाद ये स्क्रू ड्राइवर की सहायता से आप यहाँ पर स्क्रू को खोलना होगा। सबसे पहले चार स्क्रू दिया हुआ है इसमें, ठीक है। चारों स्क्रू को और इसको निकालना होगा यहाँ से। लगता है कि एक स्क्रू फंसा हुआ है शायद, इसी वजह से हम देख सकते हैं ये। तो ये निकल चुका है और इसमें देख सकते हैं ये टूटा हुआ है। ये इसका देख सकते हैं ये टूट चुका है, ठीक है। ये टूट के निकल चुका है यहाँ से। ये यहाँ इस तरह इस पर रहता है, ठीक है। तो ये सारा प्रिंट आप देखिएगा कि सारा का सारा प्रिंट कवर चुका है यहाँ पर, ठीक है। तो यहाँ पर लगाने से ये सही है, आप देख सकते हैं इसमें कुछ प्रॉब्लम नहीं है। लेकिन यहाँ पर लगाने से फिर ये टूट जाएगा, इसीलिए इसको हम साइड में ऐसा एक सॉकेट लेंगे, ठीक है, और इसको लगाएंगे, ठीक है। तो और इसको यहाँ पर देख सकते हैं, यहाँ पर शोल्डर की सहायता से इसको हम यहाँ हल्का सा गरम करके सीधा करते हैं। आप देख सकते हैं ये जा रहा है, ठीक है। और लगा के देखना होगा और थोड़ा करना होगा ताकि ये अंदर में जाके ज़्यादा ये नहीं करना होगा आपको, ठीक है। और हल्का सा इसको निकाल देना होगा सही से, ताकि ये सॉकेट सही तरीके से बैठ सके, ठीक है। हमको इसको बैठाना है सही तरीके से। और ये देख सकते हैं ये हो चुका है, ठीक है। तो इसको थोड़ा सा हल्का सा अंदर से कर देना होगा ताकि ये निकले नहीं दोबारा अंदर से। फिर तो इसमें आप मीटर से देख सकते हैं कौन सा इसमें प्लस है, कौन सा माइनस है, ठीक है। तो ऐसे ये जो बड़ा पिन है, इसका बड़ा पिन है, ये आपका प्लस है, ये माइनस है, ठीक है।
तो एक बार हम आपको मीटर से भी दिखा दे रहे हैं, ठीक है। और ये लगाने के बाद देखिए, और ये डीसी बोल्ट पे रखना होगा। डीसी बोल्ट पे DC 20 वोल्ट है, ठीक है। और यहाँ पर आप देख सकते हैं 5 वोल्ट आ रहा है, ठीक है। इन दोनों पिनों को 5 वोल्ट आपका मिल रहा है, ठीक है। तो 5 वोल्ट को ये बड़ा वाला है जो 5 है, ऊपर वाला हम देख सकते हैं, एक नीचे है एक ऊपर है। तो ऊपर वाला 5 वोल्ट है, तो इसमें 5 वोल्ट में हम रेड वायर जोड़ेंगे, ठीक है। और तो ये रेड वायर आप सबसे पहले ब्लैक जोड़ देते हैं। तो इसमें कुछ आपको डायोड वायोड लगाने का ज़रूरत नहीं है, क्योंकि बोर्ड में आपका डायोड दिया हुआ है, ठीक है। SMD डायोड है, तो आपको SMD डायोड में ही जोड़ना होगा, ठीक है। तो ये आपका ठीक है, दोनों कनेक्शन हो चुका है सॉकेट में। अब ये आपका बचा है अब इसमें आपको हमको कनेक्शन करना है। तो ये है आपका ग्राउंड, इसको मान लीजिए ये ग्राउंड है। आप यहाँ पे कहीं पे भी इसको दे सकते हैं, माइनस है, ठीक है। और ये हो गया आपका माइनस, इन पॉइंटों पर आप माइनस दे सकते हैं। और यहाँ पर बचा आपका डायोड का कनेक्शन, ठीक है। ये आपका डायोड है, SMD डायोड है। तो हमको एनोड पोल देना है आपको। यहाँ पर एनोड है, ठीक है। यहाँ पर कैथोड है, कैथोड, ठीक है। यहाँ पर हल्का एक दागी दिया हुआ है, आप देख सकते हैं। तो शायद दिखाई नहीं दे, लेकिन हमको एनोड पर कनेक्शन करना है इसका, ठीक है। यहाँ पर भी कनेक्शन करिएगा चलेगा, लेकिन ये सही नहीं होगा, आपको एनोड पर ही इसको कनेक्शन करना होगा। तो सबसे पहले इसका एक ग्राउंड कर लेते हैं। हम ग्राउंड यहाँ से ले सकते हैं, इसका जो माइनस पर सप्लाई है, तो माइनस सप्लाई को कनेक्शन करते हैं। और ये देख सकते हैं माइनस का कनेक्शन हो चुका है, ये माइनस हो गया। और यहाँ पर आपको नहीं तो आप सटा के भी देख सकते हैं इसे, ठीक है, कहाँ आपका काम कर रहा है वर्क। उसके बाद आप लगा सकते हैं, ठीक है। तो ये का कनेक्शन हो चुका है। अब इसको पावर प्लग में दे के देखते हैं चार्जर को। देख सकते हैं ये LED ग्लो कर रहा है, यहाँ से देख सकते हैं ये सही काम कर रहा है, ठीक है। तो इसमें चार्जिंग का ये पिन टूट चुका था, इसको लगाना पड़ा, ठीक है। आप ऐसा भी लगा सकते हैं, मार्केट में मिलता है आपको। ये प्लस है, इसमें कुछ करना नहीं है, बिना मीटर के भी काम कर सकते हैं, ठीक है। प्लस जो है रेड वायर हुए यहाँ पे जाएगा डायोड में, ठीक है, एनोड में, और ग्राउंड हो जाएगा इसका वाइट तक। तो ऐसे भी आप लगा सकते हैं, बिना मीटर के भी आप काम कर सकते हैं। कोई ज़रूरी नहीं है कि मीटर का से ही काम हो, ठीक है। और इन दोनों वायरों को
यहाँ से निकालना होगा तो थोड़ा हल्का सा यहाँ पर कर देते हैं, ऐसे भी निकल जाएगा। और यहाँ पर ये हो गया वायर, और इसको फिट करते हैं। ये आप देख सकते हैं, ये यहाँ से निकलेगा। और ये यहाँ पर रहेगा, लेकिन निकले नहीं, इसमें फंसाया जाता है। इसको सही ढंग से बैठाना होगा ताकि ये बटन पूरा आपका वर्क करे सही से, ठीक है। और यहाँ पर ये हो गया, और ये आपका एलईडी दिया हुआ है, जो कलरफुल एलईडी है, जो साउंड के साथ बजता है, ठीक है। तो ये हो चुका है। तो इसमें ये फिट कर देते हैं, ठीक है। फिट होने के बाद आप देख सकते हैं, इस स्क्रू को दोबारा टाइट करना होगा, क्योंकि ये हो चुका है। और आपको साउंड सुना के दिखा रहे हैं, और चार्जिंग भी, ठीक है। तो ये हो चुका है। और इसको ये उल्टा लग रहा था, ये सही है, ठीक है। तो इसको आप इस तरह से जैसे पहले था वैसे ही लगा देना है, ठीक है। और यहाँ पर आप देख सकते हैं, इसी मैंने लगाया। आप देखिएगा, ये लगने के बाद देखिए एक लाइट जल रहा है। देख सकते हैं ये लाइट जल रहा है आपका। ये लगाने के बाद देख सकते हैं ये सही वर्क कर रहा है काम। देख सकते हैं ये लगाने के बाद यहाँ पर एक एलईडी जल रहा है, ठीक है। चार्जिंग एलईडी है, ये चार्जिंग शो करता है। और यहाँ पर आप देख सकते हैं ये Welcome to Galaxy Power Music World. Bluetooth mode. ये काम कर रहा है, ठीक है। देख सकते हैं एलईडी भी जल रहा है, सब चीज़ सही है। तो ये कैसे कनेक्ट होता है, ये देखिए, ये इसका पेयर में Connected. और Disconnected. तो यहाँ पर Connected. ये कनेक्ट हो चुका है, ठीक है। आप कोई भी एक सॉन्ग लगा के सुन सकते हैं। देख सकते हैं इसका साउंड। ये दुआ जो गुजरेगी तू मेरी रह गुजर से, ठीक है, ये वर्क कर रहा है सही तरीके से। तो आप ऐसे ही चार्जिंग सॉकेट लगा सकते हैं। ठीक है, ये कंप्लीट है। इसको ऑफ कर देते हैं, ठीक है।